हेलो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल पी काबू। गाइस तो आज मैं कॉलेज में ही थी पूरा दिन। जब मैं शाम के आई तब फिर पिकाचू के साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड की और उसके बाद उसी के सामने बैठ के मैं अपना काम कर रही थी और वो अपना काम कर रहा था, पता नहीं क्या कर रहा था। ऐसे हाय बोल दीजिए। और एक गाइस, मैं माफ़ी चाहती हूँ, इतने दिन से मैं व्लॉग नहीं अपलोड कर पा रही थी क्योंकि मैं बहुत बिजी रहती थी। लेकिन रेगुलर ब्लॉग्स आएंगे, प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नए हैं तो। और एक गाइस, मैं बीच में पिकाचू के लिए एक पार्टनर ढूंढ रही थी तो मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं कौन सा बर्ड लूंगी और मैंने ब्रीडर से भी बात कर लिया। वो आप नेक्स्ट वीडियो या नेक्स्ट वीडियो में आपको पता चल जाएगा मैं क्या ला रही हूँ। वो आप लोग के लिए सरप्राइज है। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, बाय।